शरारती बंदर बम फोड़ के भाग जाता है। फिर कुछ चूहे लेके अपने घर जाता है। सारे चूहों का कीमा बनाता है। जब ग्रिल्ड सॉसेज बन जाता है तो रोड पर बारबेक्यू लगा के सबको बेचता है। स्कूल से आते हुए सारे बंदर उसका ग्रिल्ड सॉसेज खाते हैं। बंदर के पास पैसे आ जाते हैं और वो PS5 खरीद लेता है। लेकिन स्कूल के सारे बंदरों को उल्टी होने लगती है। उनकी तबीयत बहुत खराब हो जाती है। तभी टीचर सब देखकर पुलिस को कॉल करती है। पुलिस आती है और बंदर का बाप आज फिर पुलिस को कहता है कि ये सब मैंने किया। फिर पुलिस डिपार्टमेंट वाले उसे अरेस्ट कर लेते हैं, लेकिन किसी ने बाप के लिए लायक नहीं किया।